Hello guys and welcome back to the channel. Now this is a beautiful baby chick of the exhibition Spangle Budgies, and he has got this disability that he cannot properly place his legs. This is called splayed or split legs disease, and this can be dealt with. So what we'll be doing here is trying to adjust the legs with the help of uh, uh, solution that has been made by covering a rubber band or a pony that is used for girls with a small piece of straw. So both hands will be holding both legs of this baby, and we hope and pray that he will recover very fast. तो ये देखें, हमने इसको एक ये पोनी है, इसको हमने काट के बीच में से, ये ट्रांसपेरेंट है, शायद नज़र ना आ रहा हो, हमने स्ट्रॉ गुजारा हुआ। ये स्ट्रॉ का पीस है छोटा सा, ये जो टेट्रा पैक जूसेस के साथ स्ट्रॉ आते हैं उसके अंदर से एक पोनी जो हेयर बैंड होता है वो गुजारी है, और वो ये तकरीबन इतना डिस्टेंस है कि इसकी टांगें अनकंफर्टेबल भी ना हो और अपनी शेप में भी रहें। अब इसको ऐसे यानी अपने पैरों के बल पे रुकने का मौका मिलेगा, और हफ्ता 10 दिन यानी 7 to 10 डेज़ ये ऐसी रहेगी। ये पोनी है, इसमें फ्लेक्सिबिलिटी है, तो यहाँ से ब्लड सर्कुलेशन नहीं रोकेगी, और इतना लूज़ भी नहीं है कि ये पंजा इसमें से निकल आए। तो इसको हम बॉक्स में वापस डालेंगे और हम दुआ करेंगे कि ये ठीक हो जाए और एक खूबसूरत अंडर एक्जी स्पैंगल या एक्जी स्पैंगल बने। फ़िलहाल तो ये ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल पेपर वाइट कलर का बड़ा हो रहा है। तो लेट्स सी हाउ इट हैपन्स। कनेक्टेड रहने के लिए बहुत शुक्रिया, और अपना और अपने बर्ड्स का ख्याल रखिएगा। थैंक यू। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।